वर्लपूल का डबल डोर फ्रिज है दोस्तों, उसमें वाटर लीकेज की प्रॉब्लम थी। कस्टमर बोला फर्श पे बार बार पानी आया जा रहा था। मैंने ऊपर पानी डाल के जब चेक किया तो सारा पानी वाकई में फ्रिज के अंदर से ही गिर रहा था। ये देखें दोस्तों, सारा पानी अंदर से ही आ रहा है। ये टोटली ऊपर देखें, ये डक्ट में से पानी निकल रहा है। ये जो पानी का जो उसका पाइप है, ड्रेन पाइप दोस्तों, वो ब्लॉक हो रखा है, जिसकी वजह से पानी आगे से गिर रहा है। इस ड्रेन पाइप को खोलेंगे दोस्तों, उसमें बर्फ जम जाती है। ये देखें, पानी की ट्रे बिल्कुल सूखी पड़ी हुई है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो जो ड्रेन पाइप है उसको गर्म पानी से मैंने डाल के खोल दिया दोस्तों। मैं आपको चेक कराऊंगा। ये देखें आप, ये पानी जो है पाइप से प्रॉपर तरीके से खुल के आ रहा है। अब ये इसकी प्रॉब्लम होगी सॉल्व दोस्तों। इस तरीके की वीडियो देखने के वीडियो शेयर करें, मुझे सपोर्ट करें, वीडियो लाइक करें दोस्तों।